हेलो व्यूअर्स, बर्तमान आपण देखिपे मो सीरियल आजमा मोर स्टार्ट हो जाइए। तो बहुत ठंडा है कि आजमा आज मु बथाई पानी कि मोर कौन प्रकार निश्वास नेबार बहुत कष्ट हो पूरा चेस्ट रे आ नेक रे सब जमी कफ सब रुंदी हो जाइए। कथा है पानी कि निश्वास नहीं पानी। तो से मुझे मोर ट्रिक्स जोटा होममेड ट्रिक्स अप्लाई करी सेटा मुझे आपण मान सहित शेयरिंग कर 2012 रे मु कलिंग हॉस्पिटल ले थिला बेलको से ट्रिक्स यूज करथिली। तारे आईसीयू रे थिला मो भाई। जो हॉस्पिटल ले थिलो मो पाखे सेंती किछि मेडिसिन से टाइम रे अवेलेबल नथिला। मुझे ट्रिक्स यूज करथिली आ से समय मु से रक्षा पाइली। तो सेटा आज भी मु अप्लाई करी। तो सेटा मु आपण मान सहित शेयरिंग करछि। आपण माने भी देखंतु, अप्लाई करंतु आ केते सेटा इफेक्टफुल देखंतु। मो सहित मिठी गोटे बाउल नहीं जाइछि। बाउल रे रुचिर सागु इठे मुझे मिश्री देवी। एटा दी थर पाइंका करी मु मिश्री एटा गोटे थर पाइंका सागु गोटे स्पून। एटा आ गोटे थर पे सागु तो एथरे किछि पानी ऐड करके ओवरनाइट ताकरे रखीदेवे। आ सकाळ को माने घोड़े की रखीदेवे। आ सकाळ को सेटा सागु तो पूरा फुली जाइथिबो आ मिश्री मेल्ट भी हो जाइथिबो। सकाळ को सेटा सागुटा को टिके हल्का स्माश कर देबे हाथ रे करके ताकू खाइबे। जदि बहुत माने एमती आस्तमा भली बहुत होची ताले दिन भितरे 2 टाइम्स खाइबे। आउ जदि सेटा नॉर्मली होची माने साधारण कफ ठंडा हेची दिन भितरे थरे खाई परिवे। तो मोर एटा आजमा टाइप्स होची। तो एटा मु 2 थर पानिया करची। जतले खाइबे खाली पेटरे खाइबे। सकाळु ब्रश करके थरे खाई देबे। आ इवनिंग टाइम रे थरे खाइबे। माने सेतल को कलिंग रे सेतले 2012 साल रे आमे थिलु। तो सेतल को किछि मेडिसिन्स नथिला। आईटा को ही मु खाई कि मोर भल होइतला। तो सेतल को भी ए टाइप रो मोर असुविधा सब होइतला। तो मोटे सीवियर हो जाइछि। अपन देखि पार्थिबे कथा कहि पानी अण निश्वास मते लागुछ बहुत कष्ट रे। एटा केवल वीडियो शूट करबी बोली कि ए होम रेमेडी रो टिप्स और ट्रिक्स मु आपनक सहित शेयरिंग करबी बोली कि ना केवल शूट करछि। तो चलतु काली सकाळ हो पुणी मु आपण मान से देखा करबी खाइला बेलको। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। देखो काली राति रे मु वीडियो शूट करती। अभी सकाळ हो गलानी। कल रात में मुझे देखी सागु मिश्री
ମୁଁ ବତୁରେଇକି ରଖିଥିଲି। अभी मुझे ब्रश कर सारे मुझे खाइबी। मोर 2 थर पाइंका से करी मु चलते देखा। अभी आपण मैंने देखिले मुझे मोर साग मिश्री प्रस्तुत करके रखी और खाइली। और जिते यहाँ प्रायतः 2 घंटा 3 घंटा पर वर्क कर आरंभ कर दिए। मेन तो यहाँ काश को रोकीदब संग संग तापर आमर जहाँ कि कफ फफ थी से सब से मोशन बाटे क्लियर करेब। तो आपण मैंने भी ये यूज करंतु बोले मु सजेस्ट करी कारण मु निजे यहाँ यूज करी भुक्तभोगी मुझे निजे ही अप्लाई करते आउ फल पाई था से आपण मान सहित सेयरिंग करते। एंटीबायोटिक्स तो खाइबा जरूरी कारण अबिका डेट्र सिचुएशन जहाँ एंटीबायोटिक संग संग नहीं जावाटा दरकार। ता सहित आनुषंगिक किसी रहिले होममेड टिप्स ना ट्रिक्स किसी अप्लाई कले कामटा बहुत जल्दी होता है, रिकवरी जल्दी मिलता है। तो मुझे विश्वास करे आपण मानकु मोर वीडियो निश्चित भाव में भल लगी। हेलो फ्रेंड्स, एबे आपण मैंने देखुथिबे मु साग मिश्री खाइकी मोर से आजमा टेंडेंसी पूरा कमी जाइए मैंने नाही कहले चले। मु जो प्रकार भाव में से आस्तमा पेली होती नहीं आउ काश भी मत से भी नहीं काश भी मत से नहीं मोर मैंने जस्ट एमती ठंडा अच्छे किंतु काश से परिमाण रे नहीं कफ भी क्लियर होची। तो एमती आपण मैंने भी जदि चाहिए टिप्स और ट्रिक्स को आपण मान डेली लाइफ रे आपण मैंने जदि चाहिए यूज करिया को करि परिबे। जदि आपन को केते ठंडा भी जदि फील होची ठंडा मते धरिबो कि धरि नब ताहले भी आपण मैंने यहाँ को करके अप्लाई करेंगे। देखिए ठंडा भी आपको धरबनी आटा सबू तक को मोशन बाटे क्लियर करदब जी आम देह ठंडा लाल सब आमर थाए से सब को। तो यहाँ भी जदि आपण मैंने चाहिए आपण डेली लाइफ रे यूज करें ये टिप्स को आ ट्रिक्स को अप्लाई करें आपण मैंने भी ठंडा काश कफ ये सब रिलीफ पाइपर। जदि आपण मान को मोर वीडियो भल लगिला ताले ए वीडियो को ढेर सारा लाइक कर देबे कारण एथि आपन गोटे टंका भी पे करिया को पड़िबनी। आपण मन ढेर सारा लाइक कर देबे आउ टिके कमेंट करिवे मु जानिबी को माने मो वीडियो देखिले आ को मान को भल लगिला कि भल लागिला भी नाही जदि भी ताहाले भी मो सहित शेयर करिवे आउ केमती और इम्प्रूवमेंट आनी परिबी। तो से सब विषय मो सहित शेयरिंग करेंगे मते कमेंट माध्यम रे आओ आपण माने मोर वीडियो को बहुत जन सहित शेयर करंतु जमती कि आमर ए दीपुष्पा फैमिली आहुरी बड़ हम आमे आहुरी आहुरी आगु को जीवा बहुत सारा शेयरिंग करेंगे जमी समस्त सब्सक्राइब करेंगे आमर सब्सक्रिप्शन बढ़। तो आपण मन को यहाँ मोर काइंडली रिक्वेस्ट ये रोची टाटा बाय बाय सी यू अगेन माय नेक्स्ट ब्लॉग बाय।